हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है शशांक और आप देख रहे हैं मेरा चैनल SHD। अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगें तो प्लीज़ मेरे वीडियोस को लाइक कीजिएगा, इसको सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, जैसे ही आप उतरेंगे स्ट्रैटफील्ड स्टेशन से, यहाँ पे आपको मिलेगा एक स्क्वायर और इधर बहुत सारी डेस्क हैं बैठने के लिए। यहाँ पे आप अपनी फैमिली के साथ आ सकते हैं, बैठ सकते हैं, या आपके कोई फ्रेंड्स हों जो आपको स्टेशन पे मिलने आएँ तो यहाँ पे आप थोड़ा टाइम स्पेंड कर सकते हैं, कुछ बातें एक्सचेंज कर सकते हैं। यहाँ पे बड़ी सारी चिड़ियाँ भी आपको देखने को मिलेंगी पीछे, और यहाँ पे बड़े सारे शॉपिंग कॉम्प्लेक्सेस एंड मॉल्स हैं। यहाँ पे आप वुलवर्ड्स देख सकते हैं, और वुलवर्ड्स के साथ ही है BWS जो यहाँ का लिकर स्टोर है, जो हम आगे आपको डिटेल में बताएंगे। उसके साथ ही बहुत सारी खाने पीने की शॉप्स हैं और पूरी मार्केट है। हम आपको पूरी मार्केट का भी ब्यौरा देंगे, और यहाँ पे आपको हम रात की वीडियोस कुछ दिखाएंगे। आगे देखते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पे हमारे पास वुलवर्ड्स है और उसके साइड में BWS है। वुलवर्ड्स में आपको खाने पीने का सामान मिलेगा और ये एक ग्रॉसरी स्टोर है, और BWS ये यहाँ का ठेका है, और यहाँ पे आपको वाइन, लिकर और बियर मिलेगी। और